ना बहुत दिन से ऑनलाइन गेम खेल रहे हैं, इसलिए आज थोड़ा सा ऑफलाइन भी हो रहा है। तो आज जो जानते होंगे कौन सबसे फेमस गेम, लूडो। तो आज वही खेलने वाले हैं हम लोग। चले ये देखिए हम लोग लूडो बोर्ड और ये लूडो का ये आज लूडो खेलने। इसका नाम है अंशिका। ये देखिए सामने ये देखिए, इसका नाम है अंशिका। और इसका नाम क्या है? और इसका नाम है छोटू लल्लू। इस गोल मटूल का नाम है रेज। और मेरा नाम तो आप जानते ही होंगे। तो ये तो मैंने लाल मैं इस ट्रेन में अपने नए दोस्त बनाया हूँ। मैं अपने दो अब ये वाले ट्रेन में एक दोस्त बनाया, ये वाला सामने। हाय बोल, हाय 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 हाय। हम लोग कल से टूर स्टार्ट करेंगे क्योंकि मैं अभी ट्रेन में हूँ। ट्रेन में देखिए ये ट्रेन गई है, देखिए ट्रेन। तो यार ट्रेन पे मैं सो रहा हूँ। तो हम लोग का जो शिलोंग का टूर है हम लोग उसको कल शुरू करेंगे। तो गाइस मिलते हैं कल। तो टाटा, सी यू लेटर। और आज के लिए इतना ही। गुड नाइट।